Let's see one question on logical address space and physical address space. It will help you to understand the concept in more depth. So, logical address space is given as 4GB. That is logical address space 4GB, physical address space 64MB, page size 4KB. We have to find the number of pages, number of frames, number of entries in the page table, and what is the size of page table. Means is question ke through hum maximum jo hamare paas facts hai unko hum find kar rahe hain ki agar aapke paas ye do teen cheeze given ho to aap in sari values ko kaise find kar sakte ho. To yahan pe mere paas pehla kya diya hai, logical address space. Actual mein logical address space yahan pe kya represent kar raha hai? Logical address space always represent the size of the process. Means mera total process ka size kitna hai? 4GB. That is what it is representing. अब यहाँ पे जब भी आपको logical address space दिया हो, तो logical address space को आप पहले convert कर सकते हो logical address में. Means logical address space मेरे पास 4GB का है. 4GB को represent करने के लिए मेरे पास कितनी bits मेरे को चाहिए? This is the question. Very important point is that logical address space is of 4GB. Then how many bits are used to represent 4GB? How we solve? What is 2? What is 4? 4 is 2 raised to power 2. Just write all the things in the power of 2. ये हमने पहले भी discuss किया था कि अगर हमारे पास 16 numbers हैं, तो मेरे पास range कितनी बनती है? 0 से 15. तो maximum number जो है उसमें range में क्या है? 15. तो 15 को हम कैसे represent करते हैं? 1111 means how many bits are used? 4. तो वही मैंने यहाँ पे already mention भी किया हुआ है. अगर आपके पास 32 है, तो हम उसको 5 bits में represent कर सकते हैं. This is what I am talking about. यहाँ पे मेरे पास 4GB दी है. तो 4GB को हम कैसे bits में represent कर सकते हैं? पहले तो 4 को ले लो. 4 को 2 raised to power 2 लिख दिया. G. What is G? G is actually 2 raised to power 30. G is what? 2 raised to power 30. Means we can write like this. And last is what? Byte. Now byte, no need to convert byte into, like we know ki byte is what? 8 bits. So wahan pe 2 raised to power 3 nahi likhna, because memory is what? Byte addressable. This is already given that the memory is the byte addressable. Means hum memory ko kaise represent kar rahe hain bytes mein. Agar ye इन केस एग्जाम ये लाइन अगर ना भी लिखी हो, तो आपको यहां पे बाय डिफॉल्ट मान के चलो कि मेमोरी हमेशा हम बाइट्स में या वर्ड्स में रिप्रेजेंट करते हैं. कई बार वर्ड भी लिखा होगा, तो बाय डिफॉल्ट वर्ड का साइज और बाइट का साइज सेम ही होता है. अगर अलग हुआ तो वो भी क्वेश्चन में वो मेंशन कर देंगे, लेकिन अब मान के चलो कि बाइट यहां पे मिनिमम यूनिट है मेमोरी को रिप्रेजेंट करने के लिए. बिट नहीं है, बाइट है. तो इसीलिए इस बाइट को कन्वर्ट नहीं करना बिट्स में, जस्ट कन्वर्ट द वैल्यूज. जो यहां पे इस बाइट के आगे जितने भी वैल्यूज लिखी है उसको कन्वर्ट करो. तो कितने बिट्स होगी? ये बेस सेम है तो पावर्स ऐड होगी, यानी मेरा लॉजिकल एड्रेस कितना बना? 32 बिट्स का. मींस लॉजिकल एड्रेस मेरा 32 बिट्स है. अब यहां पे कई बार ऐसे भी हो सकता है आपको लॉजिकल एड्रेस दे दें 2 रेज टू पावर 32 और आपको पूछ ले व्हाट इज लॉजिकल एड्रेस स्पेस. तो यार अगर मेरे को पता है कि मेरा लॉजिकल एड्रेस 2 रेज टू पावर 32 का है, तो अगर मुझे उसको कन्वर्ट करना स्पेस में, मतलब वो कितना साइज है, तो आप सिंपली क्या करो, 2 रेज टू पावर 30 को आप क्या लिख सकते हो? 2 रेज टू पावर 32 को 4GB. तो आप कैसे भी कन्वर्ट कर सकते हो, स्पेस से बिट्स में या बिट्स से स्पेस में. तो यहां पे मेरे पास लॉजिकल एड्रेस का मुझे पता लग गया कि जो मेरा लॉजिकल एड्रेस है वो कितनी बिट का है? 32 बिट्स का. 32 bits are used to represent the logical address. That is the meaning of the logical address. अब हमें पता है कि logical address में जो MSV bits, कुछ MSV bits are used to represent the page number, and LSV bits are used to represent the page offset, or we can say page size. Now, अब यहाँ पे मेरे पास दो values. मेरे को पता है कि ये टोटल जो ये डिब्बा है कितने साइज का है? 32 बिट्स का. लेकिन उसमें से ये कितनी बिट और ये कितनी, डायरेक्टली नहीं आप पता लगा सकते. उसके लिए आपको जाना पड़ेगा पेज साइज के ऊपर. मेरे पास दूसरी चीज यहां पे क्या गिवन है? पेज का साइज.
पेज का साइज कितना है 4KB। अगेन ये साइज है, ये क्या है साइज, मुझे इसको भी कन्वर्ट करना पड़ेगा बिट्स में। मींस 4KB को मैं कैसे रिप्रेजेंट कर सकता हूं बिट्स में। ऑलरेडी वी हैव सीन व्हाट इज 4, 2 raised to power 2। व्हाट इज k, k ऑलवेज रिमेंबर 2 raised to power 10, तो कितनी बन गई 2 raised to power 12। मींस 12 बिट्स आर यूज्ड टू रिप्रेजेंट द पेज ऑफसेट, 12 नंबर ऑफ बिट्स आर यूज्ड टू रिप्रेजेंट। लेकिन अगर आपसे पूछ ले व्हाट इज द साइज ऑफ द पेज, तो आप 2 raised to power 12 लिख दो। 2 raised to power 12 किसके बराबर होता है 4KB के। दिस इज द सिंपल फंडा। नाउ अब आपको पता है कि यार 32 इज द टोटल साइज, उसमें से 12 बिट्स इसने ले ली, तो बाकी की कितनी बिट्स बची 20। तो यहां पे मेरा पहला क्वेश्चन जो सॉल्व हो रहा है दैट इज द नंबर ऑफ पेजेस, हाउ मेनी नंबर ऑफ पेजेस 20। नो, अगेन दीज आर द बिट्स। लॉजिकल एड्रेस में हमेशा हम बिट्स लिखते हैं कि 20 नंबर ऑफ बिट्स आर यूज्ड टू रिप्रेजेंट द पेजेस, बट एक्चुअल में नंबर ऑफ पेजेस कितने हैं 2 raised to power 20। यहां पे आप थोड़ी सी गड़बड़ी कर सकते हो अगर इन केस ही एग्जाम में यहां पे पूछ ले, वहां पे हो सकता है 20 भी ऑप्शन में हो। नहीं, ये जो है यहां पे ये 20 बिट्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि नंबर ऑफ बिट्स आर 20, बट एक्चुअल में व्हाट इज द द साइज इज एक्चुअली 20, बट एक्चुअल में व्हाट इज द नंबर ऑफ पेजेस दैट इज ऑलवेज रिटन एज 2 raised to power। सो 2 raised to power 20 नंबर ऑफ पेजेस विल बी देयर। नेक्स्ट इज नंबर ऑफ फ्रेम्स। नंबर ऑफ फ्रेम्स हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, फिजिकल एड्रेस से। यानी मेरे को फिजिकल एड्रेस पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा। व्हाट इज द फिजिकल एड्रेस, मेरे पास क्या गिवन है, फिजिकल एड्रेस स्पेस। व्हाट इज द फिजिकल एड्रेस स्पेस 64 MB। अब मुझे अगेन 64 MB को बिट्स में रिप्रेजेंट करना है। 64 MB को बिट्स में रिप्रेजेंट करने के लिए आप कैसे करोगे, पहले तो 64 को उठा लो। 64 इज व्हाट 2 raised to power 6, 2 raised to power 6। एंड व्हाट इज m, m इज व्हाट मेगा, मेगा इज व्हाट 1 million, दैट इज 2 raised to power 20। और बाइट को नहीं छेड़ना, बाइट विल बी द मिनिमम एड्रेसेबल यूनिट। सो व्हाट इज द बेस इज सेम, पावर विल बी एडेड, सो इट विल बी 26, सो टोटल साइज विल बी 26। सो 26 बिट्स आर यूज्ड टू रिप्रेजेंट द फिजिकल एड्रेस। और फिजिकल एड्रेस होता क्या है, मेन मेमोरी का साइज। यहां पे मेन मेमोरी का साइज मेरे पास कितना दिया है 64 MB। और अगर आपसे पूछ ले कि 64 MB को हम कितनी बिट्स में रिप्रेजेंट करते हैं 26। अब मुझे पता है इसमें से, इस 26 बिट्स में से कुछ बिट फ्रेम का नंबर होती है और बाकी की बिट फ्रेम ऑफसेट। अब यार ना तो मुझे फ्रेम का नंबर पता और फ्रेम का ऑफसेट भी डायरेक्टली दिया नहीं, तो हम कैसे फाइंड करेंगे। हमें पता है कि ये फ्रेम ऑफसेट या फ्रेम का साइज हमेशा किसके बराबर होता है, पेज के साइज के, ताकि वो जो पेज है वो प्रॉपरली फिट हो सके एक फ्रेम के अंदर। तो मेरे को पेज का साइज अगर गिवन है दैट इज 4KB, तो फ्रेम का साइज अलग से नहीं दिया होगा। फ्रेम का साइज और पेज का साइज हमेशा बराबर होता है। तो आप मान के चलो कि फ्रेम का साइज भी कितना है यहां पे, फ्रेम साइज इज ऑल्सो 4KB। और 4KB को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं बिट्स में, 12, वो हमने पहले देखा था। तो अब आप देख लो 26 में से 12 बिट्स इसने ले ली, तो बाकी कितनी बची 14 बिट्स। तो यानी मैं फ्रेम नंबर्स, मेरे टोटल नंबर ऑफ फ्रेम्स कितने हैं 14, नो टोटल नंबर ऑफ फ्रेम्स आर 2 raised to power 14, 2 raised to power 14। क्लियर है। सो दिस इज द कॉन्सेप्ट कि हाउ वी एक्चुअली रिप्रेजेंट द नंबर ऑफ फ्रेम्स एंड नंबर ऑफ पेजेस। दीज वैल्यूज आर ओनली रिप्रेजेंटिंग द बिट्स, ओनली रिप्रेजेंटिंग द बिट्स। सो दिस इज ऑल अबाउट द क्वेश्चन नंबर 1 and 2। नाउ वी आर सीइंग द नंबर ऑफ एंट्रीज इन द पेज टेबल, हाउ मेनी नंबर ऑफ एंट्रीज वी विल पुट इन द पेज टेबल। पेज टेबल हमने ऑलरेडी देखा था कि पेज टेबल, हर एक प्रोसेस का अपना पेज टेबल होता है, और पेज टेबल के अंदर कितनी एंट्रीज होती हैं, पेज टेबल के अंदर उतनी ही एंट्री होंगी जितने आपके पास पेजेस हैं। मींस नंबर ऑफ एंट्रीज इन पेज टेबल विल बी इक्वल टू नंबर ऑफ
stages in a process. This is the point. So number of entries in the page table will always equal to number of pages in the process. So how many number of pages? We have already seen 2^20. So 2^20 number of pages. So entries bhi kitni hongi bhiya? 2^20. Yani 1 million. 2^20 kitna hota hai? 1 million. Yani 1 million number of pages hai aur 1 million number of entries hai. Kyunki har ek page ke corresponding page table mein अगर मैं एक छोटा सा यहाँ पे रिप्रेजेंट करने की कोशिश करूँ, ऑल द 1 मिलियन को रिप्रेजेंट नहीं किया जा सकता इतनी स्मॉल स्पेस में, लेकिन अगर मैं रिप्रेजेंट करूँ तो आपके ऐसे बनेंगे. अगर ये पेज टेबल है तो पेज नंबर 0, पेज नंबर 1, पेज नंबर 2, पेज नंबर 3 एंड अप टू पेज नंबर 2^20-1, बिकॉज हम इंडेक्स 0 से स्टार्ट करें. तो 0 से लेके 2^20-1 तक ऐसे आपके पेजेस होंगे. अब लास्ट क्वेश्चन, साइज ऑफ पेज टेबल. व्हाट इज द साइज ऑफ पेज टेबल? कैसे कैलकुलेट करेंगे? वेरी सिंपल. मेरे को पता है कि इस पेज टेबल में ये कितने खाने हैं, ये कितने बॉक्सेस हैं, ये नंबर ऑफ बॉक्सेस कितने हैं, 2^20. लेकिन यार उन बॉक्सेस में डालना क्या है? साइज तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे? नंबर ऑफ बॉक्सेस, नंबर ऑफ वैल्यूज इनटू साइज, मतलब इस बॉक्स में क्या डालना क्या है. और हम क्या डालते हैं पेज टेबल के अंदर, हर एक जगह पे क्या रिप्रेजेंट करेगा? यहां पे हम रिप्रेजेंट करते हैं फ्रेम का नंबर. मींस पेज टेबल लेट्स से फ्रेम नंबर 3 में है, पेज टेबल 1 सॉरी पेज नंबर 1 लेट्स से फ्रेम नंबर 10 में है, पेज नंबर 2 लेट्स से फ्रेम नंबर 20 में है. बिकॉज़ नॉन कॉन्टिग्युअस होती है पेजिंग, तो एक पेज किसी भी जगह पे हो सकता है पर्टिकुलर फ्रेम के अंदर. लेकिन यहां पे ध्यान दो आप, मैं क्या रिप्रेजेंट कर रहा हूं, फ्रेम का नंबर. मींस हर एक बॉक्स में, हर एक इस बॉक्स में क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम, फ्रेम का नंबर. और फ्रेम को रिप्रेजेंट करने के लिए कितनी बिट्स चाहिए, हमने अभी कैलकुलेट किया था 14. यानी मेरी वैल्यूज कितनी बनेगी, 14 बिट्स. यानी 0 से 2^14-1 के पूरे नंबर ऑफ फ्रेम्स में कहीं पे भी वो पेज हो सकता है. तो यानी यहां पे अगर मैं F3 को 14 बिट्स में कैसे रिप्रेजेंट करूंगा, सिंपल, लास्ट में मेरा 11 है. F3 को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे फ्रेम नंबर 3 को, 0 0 0 0 6 7 8 9 10 11 12 13 14. इस तरीके से यहां पे वैल्यू लिखी होगी. ऐसी अगर मैं बोलूं कि पेज नंबर 1 कहां पड़ा है, फ्रेम नंबर 10 में, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, 14 बिट्स चाहिए. क्योंकि नंबर ऑफ फ्रेम्स कितने हैं मेरे पास, 2^14. तो 2^14 को अगर मुझे रिप्रेजेंट करना हो, एड्रेसेस कितने बने, 14 बिट्स चाहिए ना. तो 14 बिट्स को कैसे लिखोगे आप, 0 0 11. This is what we are representing. तो यानी हर एक इस बॉक्स में कितने बिट्स डाल रहा हूं, 14 बिट्स 14 बिट्स 14 बिट्स 14 14 14. और कितनी बार डालूंगा ये 14 बिट्स, जितने उसमें पेजेस हैं. कितने पेजेस हैं, 2^20 पेजेस. और हर एक 2^20 पेजेस में हाउ मेनी बिट्स, 14 बिट्स. सो दिस इज व्हाट the size of the page table. कितने number of pages है, 2^20. अरे उस हर एक page में, यहाँ पे हर एक जगह पे आप लिख क्या रहे हो, frame का number. और हर एक frame को represent करने के लिए कितनी bit लग रही है आपकी, 14. तो 14 bit यहाँ, 14 bit यहाँ, तो कितनी बार 14 bit, 2^20. So 2^20 into 14 bits आप करोगे तो वो मेरा क्या देगा, size of the page table. तो यहां पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि पेज टेबल का साइज हमें अगर डायरेक्टली निकालना हो तो हम ऐसे निकाल सकते हैं. बट कई बार पेज टेबल के अंदर सिर्फ फ्रेम के नंबर ही नहीं होते, फ्रेम नंबर के अलावा इसमें और भी बिट्स होती हैं. एक्स्ट्रा बिट्स आर देयर व्हिच आर रिप्रेजेंटिंग सम अदर इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, लाइक पेज प्रोटेक्टेड है या नहीं, या फिर पेज के अंदर जो डेटा है वो मॉडिफाइड है या नहीं. वी विल सी ऑल अबाउट दिस इन द नेक्स्ट वीडियो कि एक्चुअल में हर एक पेज टेबल की एंट्री में होता क्या है.
एक तो हमें पता है कुछ भी ना हो लेकिन फ्रेम का नंबर तो होगा ही होगा, तभी पता लगेगा ना यार कि वो पेज किस फ्रेम में बैठा है। तो फ्रेम का नंबर तो होगा ही होगा लेकिन फ्रेम नंबर के अलावा और क्या बिट्स हो सकती हैं, दैट इज वी हैव टू चेक। क्लियर? तो अगर आपको ऐसा कुछ भी नहीं मेंशन तो आप डायरेक्टली फ्रेम के नंबर्स की बिट्स निकाल लो और डायरेक्टली उसको रिप्रेजेंट मल्टीप्लाई कर दो।